वेलकम टू। जैसा कि मैंने आपको बोला था कि मैं वीडियो कर रहा हूँ आरसी टॉय के ऊपर। तो ये है मेरा कार। और इस कार को दिखाने से पहले मैं आपको एक बात बोल रहा हूँ कि नेक्स्ट वीडियो थोड़ा लेट में आ सकती है क्योंकि मेरे पेपर्स चल रहे हैं। और जैसे कि आप जानते हैं कि पढ़ाई का बहुत प्रेशर भी है, तो नेक्स्ट वीडियो के लिए आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा। तो उस बात को साइड में फेंक कर आज का व्लॉग शुरू करते हैं, जो कि आरसी टॉय के ऊपर है। तो ये है मेरा आरसी टॉय, द ला फरारी। तो ये है द ला फरारी टॉय, येलो कलर। और इसका 3000 रुपये में आता है ये आरसी व्लॉग। और इसका स्पीड तो भाई मैं आपको क्या बोलूँ, बहुत अच्छा स्पीड है यार। और आप देख सकते हैं कि ये कार कितनी बड़ी है। सोच रहा हूँ इस कार को लेके दिल्ली मुंबई सब घूम के आ जाता हूँ। थोड़ी ये सपना ही रहेगा। तो चलिए मैं आपको रिव्यू करके दिखाऊंगा। तो देख सकते हैं कि इधर आपको कैसे एलईडी लाइट्स मिले हैं। तो ये जो स्ट्रिप्स आपको दिख रहे हैं ये भी रात को बहुत अच्छे से ग्लो करते हैं चलाने के वक्त कार को। और ये भी स्ट्रिप्स हैं जो कि बहुत अच्छे से ग्लो करते हैं। और इसकी अगर मैं लाइट की बात करूँ तो एलईडी बहुत ही हेवी लाइट मारती है। या फिर अंधेरे में आप इसको चलाएंगे तो पूरा रूम को ये लाइट दे सकती है। अगर हम इसकी बात करें बैक की, तो इसके पीछे में आपको मिल सकता है दो लाइट्स, बैक लाइट्स, जो कि रेड में जलती हैं। अगर आप इसे मोड भी चेंज करके ब्लू, ग्रीन, येलो, पर्पल, वाइट और ब्लूइश क्या था, हाँ, डार्क ब्लू कर सकते हैं। तो इधर मेरे को नंबर प्लेट मिला है। और इसका जो पैकेट जिसमें मैंने ख़रीदा था इसमें भी मेरे को नंबर प्लेट मिला था, पर मैंने नंबर प्लेट नहीं लगाया क्योंकि जो नंबर मुझे मिला था मैंने उसको खो दिया। भाई मेरे से भाई सब कुछ खो ही जाता है यार। हाँ, हर चीज़ मेरे से खो ही जाता है। अगर इसकी मैं टायर्स की बात करूँ तो आप देख सकते हैं कि ये टायर है। और इसका जो टायर इधर ग्रिप दिया है काफ़ी अच्छा है। और ये स्कीट भी बहुत अच्छी करती है। तो ये चारों तो तरफ वही लाइट्स दिए गए हैं। और इसके व्हील्स में भी लाइट जलती हैं। अगर आप इसे रात को चलाएंगे तो ये काफ़ी अच्छा लाइट देगी। और अगर मैं अभी अभी देखेंगे कि इसका फ्रंट लाइट को, तो चलिए देखिए। तो ये हो गया हमारा फ्रंट लाइट जो कि मैंने आपको दिखा दिया। और इसके नीचे भी ब्लू लाइट्स लगे हुए हैं, एलईडीज, जो कि रात को बहुत अच्छे से ग्लो करते हैं। और इसकी अंदर की इंटीरियर की बात करूं तो रेड सीट्स आपको दो मिले हैं, एक स्टीयरिंग मिला है। और आप देख सकते हैं अंदर का इंटीरियर। और अगर मैं इसकी बॉडी की बात करूं तो ये पूरा बना है फाइबर से। और ये जो आप जो ग्लास देख रहे हैं ये कोई प्लास्टिक नहीं है, ये बिल्कुल रियल ग्लास है। तो अगर मैं इस कार की कोई बेनिफिट की बात करूं तो इस कार में आपको शॉक ऑब्जर्वर मिले हैं, आप देख सकते हैं। तो भी गाड़ी अगर कहीं भी आपके गड्ढे में जाती है तो शॉक ऑब्जर्वर शॉक ऑब्जर्वर आपको बचा लेगा आपके गाड़ी को, क्योंकि शॉक ऑब्जर्वर होता है कि प्रेशर को झेलने के लिए। तो आरसी टॉय में भी ये इसको शॉक ऑब्जर्वर दिया गया है। और अगर मैं इसकी स्पीड की बात करूं तो इसकी स्पीड है 29 किलोमीटर पर आवर की। पर एक बात है कि मेरे घर का रोड थोड़ा ठीक नहीं है तो मैं इसको छत में ही चलाता हूँ। तो मेरे से भाई रिमोट गुम गया, क्योंकि जब घर शिफ्ट हो रहा था तो मैंने कहाँ रखा मुझे मालूम नहीं। पर मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं नेक्स्ट वीडियो में कैसे भी करके इस कार को आपको चला के दिखाऊंगा, तो मुझे माफ़ कर देना। तो चलिए एक बार लास्ट बार व्यू करते हैं इस कार को। काफ़ी ही अच्छी कार है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, 11 व्लॉग्स। मेरे इस वीडियो को कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब कुछ मेरे इस वीडियो को करना। और प्लीज़ इस वीडियो को प्लीज़ शेयर करना
आपके दोस्तों को शेयर करना, आपके फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर सबको शेयर करना। तो अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो जल्द ही ला के दूंगा। तब तक के लिए बाय बाय एंड स्टे ट्यून विथ 11 व्लॉग्स।